गिर गया वहाँ पे, कुछ गिर गया तेरा। अब पीछे सीढ़ी में देखना। कहीं धुंध हो रहा है, तो ये बेसिकली क्या हो रहा है कि धुएं का वो है, तो इसमें काफ़ी जो बच्चे और बुजुर्ग लोग हैं, बुजुर्ग लोग में जो भी आस्थमेटिक हैं या एलर्जिक हैं, उनको ज़्यादा दिक्कत हो रही है, खांसी ज़्यादा हो रही है और सांस भी फूल रहा है, और बच्चों में भी थोड़ा सा सांस लेने में दिक्कत और इसकी कंप्लेंट करके कि गले में खराशी हो रही है, आ रहे हैं। मरीजों को क्या आप सलाह दें? मरीजों को मेरा यही सलाह है, जो भी मरीजों का नहीं, जो भी नागरिक है, उनको यही सलाह है कि अभी कुछ समय तक तो मास्क पहन के चलें। अगर टहलने जाते हैं या कहीं मार्केट में जाते हैं तो मास्क का लगाएं, और थोड़ा ज़रूरत ना पड़े कहीं धुंध हो रहा है, तो ये बेसिकली क्या हो रहा है कि धुएं का वो है, तो इसमें काफ़ी जो बच्चे और बुजुर्ग लोग हैं, बुजुर्ग लोग में जो भी आस्थमेटिक हैं या एलर्जिक हैं, उनको ज़्यादा दिक्कत हो रही है, खांसी ज़्यादा हो रही है और सांस भी फूल रहा है, और बच्चों में भी थोड़ा सा सांस लेने में दिक्कत और इसकी कंप्लेंट करके कि गले में खराशी हो रही है, आ रहे हैं। मरीजों को क्या आप सलाह दें? मरीजों को मेरा यही सलाह है, जो भी मरीजों का नहीं, जो भी नागरिक है, उनको यही सलाह है कि अभी कुछ समय तक तो मास्क पहन के चलें। अगर टहलने जाते हैं या कहीं मार्केट में जाते हैं तो मास्क का लगाएं, और थोड़ा ज़रूरत ना पड़े। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।